हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं ओनली थ्री स्टेप टाइपिंग स्पीड इंक्रीज। कीवर्ड्स में टाइपिंग स्पीड इंक्रीज कैसे करें, ओनली 3 स्टेप बताने जा रहा हूँ। नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और अंत तक देखें कि हम टाइपिंग स्पीड कैसे स्पीड कर सकते हैं। जनरली बेसिक बात क्या है कि हमारे दो हैंड का हमें दो डिवाइड में कीबोर्ड का करना है। दो डिवाइड, ओनली दो डिवाइड क्या है, ये चिन्ह, ये दोनों चिन्ह से क्या हो जाएगा, दो डिवाइड हो जाएगा। ऐसे करके बैठाना है। स्टेप नंबर 1 क्या है? स्टेप नंबर 1 क्या है कि मैं इसे उठा कर दिखा रहा हूँ। ये हमारे क्या है, लेटर है और हमको विशेष फर्स्ट स्टेप में ध्यान देने वाली बात क्या है कि ये क्या है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ, ये ऐसे चिन्ह देख लो। इतने की को ये चिन्ह और इससे इतने की को ये चिन्ह। तो हमको क्या करना पड़ेगा, ये चिन्ह में हमको क्या है, ये फिंगर बैठाना है। सबसे पहले ये फिंगर बैठाना है। कैसे? तो आप लोग देखें, ये दुई टर्म में क्या बताया, वो चिन्ह है, दुई चिन्ह है। वो दुई चिन्ह में हमको फिंगर क्या करना है, अटैच करना है, बैठाना है। कैसे? देखो, फर्स्ट इधर, सेकंड इधर, थर्ड इधर और फोर्थ इधर। एक क्या होना चाहिए, स्पेस बार पे। तो ऐसे स्पेस बार पे होना चाहिए। ऐसे बैठा लिया। फिर क्या है, दो की क्या होना चाहिए, गैप होना चाहिए बीच में। दो की गैप होना चाहिए। और इधर से फर्स्ट इधर, सेकंड इधर, थर्ड इधर, फोर्थ इधर। ऐसे आया ये दोनों। ऐसे करके हम क्या कर लिए कि हमारे फिंगर जो है वो ऐसे करके, और जो मैं बताया वो दुई सब कीवर्ड में, हर एक कीवर्ड में ऐसा दिया होगा। ऐसे पर हम क्या करेंगे, फिंगर बैठा लिया। दो की क्या है, गैप में है। एक से हम ये काम करेंगे, एक से ये काम करेंगे। और दो क्या है, स्पेस बार पे। ये थंब, मेन थंब क्या है, स्पेस बार पे। और हमको ये बात है समझने की, ये बात है कि ये देखो, ऐसे करके मैं इधर से ये कंट्रोल कर सकता हूँ। ये कंट्रोल, ये कंट्रोल, ये सब क्या है, कंट्रोल में आ जाएगा। पर इतना करना, ऐसे हाथ बैठा लेना। तो अब क्या मैं दिखाने जा रहा हूँ कि जो सेकंड स्टेप है, वो सेकंड स्टेप क्या है। सेकंड स्टेप ये है कि जो हम हाथ ऐसे करके बैठा लिए। हाथ बैठाने के बाद हमको क्या करना है कि हमको लगातार नियंत्रण रूप में क्या करना है, टाइपिंग। जो सेकंड स्टेप में मेनली मैं बताने वाला हूँ कि जो भी की है, आप लोग का की याद करना है, चाहे बाकी याद करना है। और जो की है उस पे हमको क्या है, बहुत गहरा ध्यान से क्या है उसका मुझे देखना है और बुझना है कि ये की यहाँ है, ऐसे करके। और से थर्ड स्टेप क्या है कि हम लोग जब भी कीबोर्ड पे टाइपिंग करने जाए तो सबसे पहले जो मैं फर्स्ट स्टेप सेकंड स्टेप का उपयोग करना। और थर्ड स्टेप क्या है कि जब तक आप लोग श्रम से, जबकि मेहनत से जब तक आप लोग टाइपिंग नहीं करोगे, तब तक टाइपिंग स्पीड इंक्रीज नहीं होगा। इसलिए क्या करना है कि बहुत जनरल बात है कि हम लोग का क्या करना होगा, बहुत मेहनत के बाद हमको क्या होगा, टाइपिंग स्पीड इंक्रीज हो जाएगा। पर मैंने 3 स्टेप बताया। थर्ड स्टेप में क्या है कि बहुत लगातार मेहनत करना है, टाइपिंग करना है। टाइपिंग करने के बाद हमको क्या हो जाएगा कि एक्सपीरियंस हो जाएगा। ऐसे करके हम लोग क्या कर सकते हैं कि टाइपिंग स्पीड बहुत इंक्रीज हो जाएगा आप लोग का। ऐसे स्टेप ओनली 3 मिनट आप लोग का अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर देनी है। धन्यवाद।